बच्चों चलो आज देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। चलो चलो ये देखो यहाँ पर बिट्टू, देखो यहाँ पर सिट्टू, देखो इनके पास क्या है। वाह देखो फटफट ट्रॉली, यहाँ पर देखो ये बड़ी बड़ी ट्रक। चलो इसे इधर करते हैं, चलो देखते हैं। अरे चिट्टू चिट्टू हमें तो बहुत जंगल में जाना है इन जानवरों को चारा खिलाने के लिए। हाँ बिट्टू हमें भी दाना है, हमें भी दाना है तुम्हारे साथ। ओके तुम चलो, तुम एक गाड़ी पर बैठ जाओ, हम दूसरी वाली गाड़ी पे बैठ जाएं। चलो चलो बच्चों, इन्हें तो जंगल में जाना है इन जानवरों को खाना खिलाने के लिए। देखो यहाँ पर एक गाय, देखो घोड़ा, और देखो यहाँ पर ट्रैक्टर ट्रॉली में बैठे हुए हैं। वाह देखो इसके अंदर टायर भी हैं। वाह कितने प्यारे फटफट टायर, वाह नाइस। और ये देखो यहाँ पर बड़ी वाली ट्रक, और देखो इसमें तो एलिफेंट है, लायन है। और देखो 1 2 3 पहिए, इसमें तो बहुत बड़ी ट्रक है। चलो चलो हम इस वाले ट्रक को बिट्टू बेटा दे देते हैं। चलो तुम इस ट्रक पे बैठ जाओ आगे। वाह ये देखो, और इस वाले ट्रैक्टर ट्रॉली को हम सिट्टू बेटा दे देते हैं। चलो तुम इसमें बैठ जाओ, और चलो तुम इन्हें ले जाओ। चलो फट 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 फट। वाह चलो तुम जाओ, और चलो इसे चलाते हैं। चलो ब्रूम ब्रूम, धीरे धीरे चलो चलो, ब्रूम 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 ब्रूम। चलो तुम भी जाओ। और ये देखो बच्चों, अब आगे कहानी में क्या होता है। और ये देखो यहाँ पर क्या है। वाह देखो इस वाले बच्चे के पास कितने प्यारे खिलौने हैं। यहाँ पर मोटू जी हैं, और यहाँ पर देखो पतलू जी भी हैं। और ये सब क्या कर रहे हैं। अरे वाह ये तो इस खिलौने में खेल रहे हैं। इस खिलौने के साथ जिसमें छोटे छोटे जानवर झूले झूलने। और देखो यहाँ से गोल गोल नाचने वाला है, इसे दामने से गोल गोल नाचने लगता है। ये देखो वाओ। और ये देखो यहाँ पर क्या है। वाह येलो कलर का क्रेजी कार, और देखो इसके अंदर तो इंजन भी है। देखो इसे कितने प्यारे प्यारे पहिए हैं। देखो इधर भी साइड, वाओ। चलो इसे चला जाए, चलो चलो बूम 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 बूम, वाओ। और ये देखो यहाँ पर एक क्रेजी कार, वाओ। ये देखो इधर भी, और देखो इसमें भी पहिए हैं। और देखो इधर भी साइड कितने सारे पहिए लगे हुए हैं। येलो येलो के देखिए खासा ग्रीन कार, वाओ। चलो चलो फट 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 फट। ओ नो बच्चों, ये देखो इसमें कितने सारे व्हीकल्स हैं। वाओ ये देखो इसमें बड़ी वाली ट्रक, देखो इसमें तो बहुत बड़ी टैंकर फ्यूल है। देखो इधर में कितने बड़े बड़े पहिए हैं। और देखो यहाँ पर दो ड्राइवर हैं। और देखो इसमें तो सामान लोडिंग है, सब क्या है। वाओ इसमें तो छोटे छोटे खिलौने बच्चों लोडिंग है। वाओ इस वाले बड़े ट्रक में चलो चलाया, चलो घूम घूम। वाओ और ये देखो क्या है। वाह देखो इसमें तो हैंडल है इस बड़ी बड़ी ट्रक से, तो मॉन्स्टर थार है। देखो इसके पास तो एक बड़ी बड़ी ट्रक के साथ पहिए हैं। वाह देखो इधर भी, देखो इधर कितने सारे बड़े बड़े इसमें लाइटें हैं। वाह नाइस, चलो तुम इधर रहो। और ये देखो बच्चों यहाँ पर तो फटफट हेलीकॉप्टर। वाह ये तो आर्मी वाला हेलीकॉप्टर। देखो इसमें तो पीछे भी पंख लगे हैं। देखो इसके पीछे भी पहिए हैं। देखो यहाँ पर बड़े बड़े पहिए हैं, और देखो यहाँ पर बड़े वाले पंख भी हैं। देखो इसमें तो ड्राइविंग है। चलो चलो चला जाए, चलो फट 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 फट। वाह और ये देखो ये क्या है। वाह देखो ट्रक, इसमें तो छोटे छोटे खिलौने, इसमें भी लोडिंग है। तो डंपर ट्रक है। देखो इसमें ड्राइविंग सीट, और ये देखो यहाँ पर कितने बड़े बड़े इसके अंदर टायर हैं। वाह और देखो इसके अंदर दो लाइटें हैं, और देखो इधर भी साइड लाइटें हैं। वाह नाइस, बहुत प्यारा ट्रक। चलो चलो। और ये देखो यहाँ पर एक और कार। वाह देखो कितनी प्यारी कार है। देखो इसमें तो प्यारे प्यारे व्हीकल्स पहिए हैं। वाह ग्रीन कार है। देखो इसके पास पैरेट है। चलो इस पैरेट को हम कार पे बैठा देते हैं। चलो चलो इसे चला जाए, चलो चलो बूम। और ये देखो बच्चों इस वाली बच्ची के पास कितनी बड़ी घर। वाह देखो यहाँ पर जो बहुत बड़ी घर है। देखो इधर भी है, कितनी सारी खिड़कियाँ हैं। और देखो इधर भी शायद बहुत सारी खिड़कियाँ हैं। तो देखो इसमें कितने फ्लोर है, 1 फ्लोर 2 फ्लोर 3 4 फ्लोर है बच्चों। और देखो इसमें बहुत सारी खिड़कियाँ हैं। देखो पीछे साइड तो एक भी खिड़की नहीं है। चलो चलो। और ये देखो यहाँ पर इस वाले बच्चे के पास कितने सारे खिलौने हैं। ये देखो, और देखो इसके पास तो टोपी है, टकला भी है। तो इसके देखो नीले नीले आँखें। वाओ इसका टोपी चलो यहाँ रखते हैं। चलो तुम चेयर पर से ज़मीन पर बैठो, चलो तुम इधर बैठ जाओ। वाह देखो ये तो कुर्सी पे बैठा हुआ था। चलो इसे टोपी को हम लोग चेयर पे रख देते हैं। देखो यहाँ पर छोटी सी घर है, और ये देखो यहाँ पर छोटी वाली जिस्पी, और देखो इसके आगे वाला बकेट, और देखो यहाँ पर एक बड़ी वाली जिस्पी है। और देखो यहाँ पर इसमें पीछे भी बकेट है मट्टी खुदाई करने के लिए। देखो यहाँ आगे वाला भी बकेट, देखो इसमें टैंकर फ्यूल। वाओ देखो कितनी प्यारी इसमें पहिए हैं। 1 2 पहिए हैं, देखो 4 पहिए हैं। ये तो बहुत पावरफुल है। और ये देखो बच्चों यहाँ पर हेलीकॉप्टर। वाओ देखो ग्रीन कलर का हेलीकॉप्टर है। वाह इसमें तो दो लाइटें हैं। और यहाँ पर देखो बड़ी वाली एरोप्लेन, इसमें तो दो पायलट बैठे हुए हैं। देखो कितनी प्यारी
एरोप्लेन है, वाओ।